नमस्कार, मैं कोनिका दास और आप देख रहे हैं आई न्यूज के न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। नजर डालते अब तक की सुर्खियों पर। जिला परिषद पूर्वी क्षेत्र पाकुड़िया की सदस्य सुनीता मुर्मू ने प्रखंड विकास पदाधिकारी बीडीओ पाकुड़िया को आवेदन देकर क्षेत्र की जर्जर सड़कों की मरम्मती कराने की मांग की है। अपने आवेदन में उन्होंने बताया कि उनके जिला परिषद क्षेत्र के अंतर्गत फूलो पानी, सापादहा, जोबो टोला तथा गुलाम मोड़ से बारोमेसिया तक जाने वाली सड़कें वर्षा ऋतु में कीचड़ युक्त हो जाती हैं, जिससे ग्रामीणों को आवागमन में भारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। सड़क की खराब स्थिति के कारण विद्यार्थियों, मरीजों एवं आम लोगों को विशेष परेशानी झेलनी पड़ रही है। सुनीता मुर्मू ने बीडीओ से मांग की है कि उक्त सड़कों पर शीघ्र डस्ट मोरेन गिराकर मरम्मती कार्य कराया जाए, ताकि बरसात के मौसम में लोगों को आवागमन में सुविधा मिल सके और कीचड़ से राहत मिले। उन्होंने कहा कि ग्रामीणों की समस्या को देखते हुए प्रशासन को जल्द आवश्यक कदम उठाना चाहिए। आवेदन की प्रतिलिपि पाकुड़िया थाना प्रभारी को भी भेजी गई है। अर्जुन मुर्मू, प्रभारी, झारखंड की रिपोर्ट।
अब तक के लिए बस इतना ही। बने रहिए आई न्यूज के साथ, हर खबर पर पहली नजर।